हमारी आज की न्यू एंट्री ये एहसान साहब हैं जी लाहौर से। ये माशाल्लाह उन्होंने परचेज़ किया है अज़ीज़ कैट फार्म से। ये कल ही मदरसा मंडी से माशाल्लाह परचेज़ करने के बाद डिलीवर हुआ था कल, और आज ही इसका जो है वो डील हो गई है। ये हमारे अज़ीज़ कैट फार्म फैमिली के नए मेंबर हैं। हम एहसान साहब को भी वेलकम करते हैं और उनके बछड़े को भी अज़ीज़ कैट फार्म पे वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसको सेहत और तंदुरुस्ती दे। ये माशाल्लाह अच्छा और बेहतरीन किस्म का बैल तैयार हो। तो माशाल्लाह जी चेक करें, गर्मी की वजह से जानवर निडाल हो जाते हैं। जानवर जब मंडी से आता है उसको तकरीबन 3 से 4 दिन ले लेता है सेट होते हुए। उसके बाद जाके जानवर जो है अपनी नॉर्मल कंडीशन में आता है। इतनी ज़्यादा गर्मी है, जानलेवा। ये जी माशाल्लाह। तो जो जानवर भी दोस्त जानवर परचेज़ करते हैं ऑनलाइन या कहीं से भी, तो वो इस चीज़ का ख्याल रखें कि जानवर जो है वो हैवी वेट हो। छोटा बछड़ा आपको मिलेगा सस्ता, लेकिन ये है कि उसकी ग्रोथ नहीं होती। बड़ा जानवर लेंगे आपको उसकी अच्छी ग्रोथ मिलेगी और हमें भी मज़ा आता है, मेहनत करते हैं माशाल्लाह अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है जानवर की तरफ से। तो जानवर अच्छा और ख़ूबसूरत तैयार होता है बजाय कि छोटा। तो माशाल्लाह हाइट वाला जानवर है, चेक करें, रोकिए। ये जी माशाल्लाह लाजवाब चीज़। अल्लाह ताला जी सेहत दे इसको, तमाम जानवरों को, और जिस मसले के लिए एहसान साहब ने लिया अल्लाह ताला उस मसले में भी कामयाबी और कबूल मंजूर फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैट फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 30 जून 2024 और दिन है जी आज संडे का, इतवार की शाम है। जानवर माशाल्लाह खाने पीने में लगे हुए हैं और अज़ीज़ कैट फार्म के ऊपर जो है वो न्यू एंट्रियों का सिलसिला जारी है। नए मेहमान आ रहे हैं, साथ साथ नए नए दोस्त भी आ रहे हैं, अज़ीज़ कैट फार्म फैमिली को ज्वाइन कर रहे हैं। तो माशाल्लाह जी अज़ीज़ कैट फार्म आने वाले तमाम नए बच्चों को और दोस्तों को वेलकम करता है, खुशामदीद कहते हैं। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैट फार्म के ऊपर 100% ऑर्गेनिक फीड के ऊपर सस्ती पलाई हो रही है। तो माशाल्लाह जी सस्ती पलाई 10,000 सबसे जो सस्ता पैकेज है हमारा सबस चारे वाला, 10,000 रुपये पर मंथ ले रहे हैं। और वनडे के ऊपर जो है वो जानवर हम वेट के हिसाब से ले रहे हैं। वज़न होता है हर मंथ जो 1 केजी से लेकर 200 केजी तक, यहीं से नीचे नीचे होता है। तो उसका जो है वो पलाई का रेट 13,500 रुपये से स्टार्ट होती है। और जो 200 से लेकर 300 केजी तक लाइव वेट में हो, यहीं से नीचे हो 300 से, तो उसका जो है वह 16,500 रुपये। तो जो 300 से 400 केजी तक होता है जानवर, उसका ले रहे हैं हम 20,000 रुपये। और 400 से 500 वाले का जानवर की पलाई जो है वो 25,000 रुपये ले रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम दावे से कहते हैं कि ये सस्ती पलाई है सबसे। आपको पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह पे, चाहे कराची हो, इस्लामाबाद हो, मुल्तान हो, या कोई भी ज़िला, कोई भी शहर हो पाकिस्तान का, आपको सस्ती पलाई ये वाली नहीं मिलेगी और ऑर्गेनिक नहीं मिलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त जो हैं वो माशाल्लाह बहुत सारे राब्ते में हैं। माशाल्लाह जानवर दोस्तों ले भी रहे हैं, हमसे भी ले रहे हैं, ऑनलाइन भी परचेज़ कर रहे हैं। तो ये दोस्तों का प्यार, मोहब्बत और एतमाद है जी। तो हमारी कोशिश होती है कि आप आएँ फार्म पे, आके हमारे साथ मंडी में जाएं, वहाँ से जानवर देख के लें अपनी पसंद के मुताबिक, ताकि आपको पता हो, आपने देखा हो जानवर कि हम अज़ीज़ कैट फार्म को क्या चीज़ लेके दे रहे हैं। और कुर्बानी के मौके पर जब हम अज़ीज़ कैट फार्म की टीम आपके दरवाज़े पे बछड़ा लेके आए, तो तब जानवर देख के आपको पता चल सके, आइडिया हो कि अज़ीज़ कैट फार्म की भी इसमें क्या मेहनत है और जानवर क्या से क्या बना है। बाकी हर मंथ के हिसाब से वेट होता है, तो उससे अंदाज़ा हो जाता है दोस्तों को घर में बैठे हुए कि हमारे जानवर किस कंडीशन में है और क्या इसकी सिचुएशन है और कहाँ चला गया जानवर हमारा। तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन किस्म की फैसिलिटीज़ है। डेली बेस पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 3 यूट्यूब चैनल हैं,
बल्कि अब तो 3 से भी ऊपर हो चुके हैं, 6 हो चुके हैं, क्योंकि शाहिद साहब का भी सुपर टीवी जो है वो रिमूव हो गया यूट्यूब से शायद। और मेरा जो ओरिजिनल अजीज़ कैटल फार्म था वो भी रिमूव हो गया यूट्यूब से। अभी नया जो है वो मेरे पास चैनल पड़ा हुआ था, उसको मैंने चेंज करके दोबारा से नेम जो है वो अजीज़ कैटल फार्म किया है। शाहिद साहब ने भी उनके पास पड़ा हुआ था एक, उन्होंने भी अजीज़ सुपर टीवी किया अपना। तो बाकी साथ साथ एक एक चैनल जो है वो एक्स्ट्रा भी हमने बनाया, ताकि दोबारा भी प्रॉब्लम अगर आए तो हमें फेस ना करनी पड़े। तो उसका लिंक भी दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं, बाकी अपने चैनल्स के ऊपर भी शेयर कर रहे हैं, DGF के ऊपर भी शेयर कर रहे हैं साथ। तो उसको भी सब्सक्राइब लाजमी करें। इस चैनल ये जो है मेरा अजीज़ कैटल फार्म वाला, इसको भी लाजमी सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। बाकी हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों को डेली बेस पे अपडेट करते हैं। आप वहाँ से भी अजीज़ कैटल फार्म की वीडियोस देख सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन किस्म की जो है वो आपको फैसिलिटी मिलती है। डेली बेस के ऊपर आप फार्म से हवाले से, अपने जानवरों के हवाले से अपडेट होते हैं। तो अभी अंधेरा काफ़ी हो रहा है, मगरिब की अजान हो चुकी है। तो बाकी फार्म जो रह गया इसकी वीडियो इंशाअल्लाह मैं अपने दूसरे चैनल के ऊपर भी लगा रहा हूँ, उसमें तमाम फार्म की जो है वो वीडियो होगी। और इसमें ये एक खुली रह गई है, बाकी वो दूसरे जानवर रह गए जो हमारे खुले छोड़े हुए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला सुबह वो तफसील के साथ वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा, एंड तक देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको मज़ा आएगा अजीज़ कैटल फार्म के साथ। तो अभी दीजिए इजाज़त, ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।